इधर से नहीं ना। तो सामने से लगेगा ये। ट्रक रिपेयर कराना कहाँ से? मुझे तो नहीं है, रास्ते में आ जाएगी आगे। हाँ कहाँ से रिपेयर कराना? आ जाएगी कोई दुकान यार। तो यार बाकी मोहल्ले रिपेयर के लिए होती बल्कि लुगाई ना दुकान। और 25 रुपये फाइन लग जाएगा बस। ये ठीक है, ऐसे घर में छुपना था काम। अच्छा हुआ है, हुआ है। ओ मालिक। भैया अब ये रोड नहीं रखना तुम। अच्छा ड्राइवर हो गया अभी। ट्रक पर गया।
भी ने पुपी रह करे जो कवे ये सारा भैया टाइम पुप्पा जी बड़ी अरे पप्पू छड्डा कितनी है ए पप्पू छड्डा कितनी है बंदो विंग साहब बात करे जी को बात भाई समझा भी कोई सोना नहीं है भाई फरहान ना भाई फरहान बहुत सही गवा बहुत सही गवा मैंने तेरी माँ चक्की को नहीं गए सेल कवा को नहीं गए कुछ सेल फिर सेल सुनाती वाली टाइम ही कौन लाओगे
रखवा था।